वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम मोहम्मद अली है और ये मेरा पहला टाइपिंग टेस्ट। शायद दूसरा टाइपिंग टेस्ट है आपका, टॉप रो है। ठीक है जी। एक क्वेश्चन आपसे पूछना है हमने। आप मुझे ये बताएं कि वर्ड में बनी हुई फ़ाइल को क्या कहा जाता है। वर्ड पढ़ा है? वर्ड स्टार्ट नहीं किया। अच्छा चलें, इन पेज पढ़ा है। मुझे ये बता दें कि इन पेज किस कंपनी ने बनाया है। इन पेज को किस कंपनी ने बनाया है, बस यही बता दें। चलें ये बता दें कि इन पेज किस तरह के काम करता है। उर्दू लिखने के लिए, हाँ, या फिर राइट टू लेफ़्ट ज़बानें लिखने के लिए, जितनी भी राइट टू लेफ़्ट ज़बानें हैं। ठीक है जी, आप अपनी टाइपिंग स्टार्ट करें, क्वेश्चन आपका सही समझा जाएगा। शाबाश। शायद स्टार्ट करें बेटा, स्टार्ट करें। यस जी, आप नॉर्मल पर ही लिखेंगे, नॉर्मल पर आ जाएं। शाबाश। यस जी, अब और अच्छी स्पीड आनी चाहिए क्योंकि नॉर्मल पर आपसे लिखवा रहे हैं, ये स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट पर। शाबाश शाबाश अजीम, आप तो खासे तेज़ हो यार। यस जी, स्कोर है आपका 56। यस जी, 56 आपका स्कोर है। वेरी गुड बेटा, शाबाश। इसका मतलब है कि आपकी टाइपिंग स्पीड ठीक है और आपके नंबर भी 25 में से पूरे 25 है। शाबाश, पिछली दफ़ा भी आपके पूरे नंबर थे। ठीक है जी, थैंक यू।